अगर आप भी वायरल साउंड इफेक्ट ढूंढ रहे हो और अभी तक नहीं मिला, तो टेंशन मत लो। तुम्हारा भाई ले आया है सबसे ज्यादा वायरल साउंड इफेक्ट। पहले ये साउंड ध्यान से सुन लो, फिर मैं बताऊंगा इसे डाउनलोड कहाँ से करना है। वो अलग ही लेवल का बंदा था। चल झूठा। अच्छा, ठीक है, समझ गया। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? क्यों? क्या हुई? कोई आपसे प्यार क्यों करेगा? कारण नरेंद्र मोदी है। और हाँ, अब तो सब्सक्राइब कर दो यार, प्लीज कर दो। ऐसे ही वायरल कंटेंट देता रहूंगा। डाउनलोड करने का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा।